નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો એજોટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ દસ વિષય હિન્દીમાં પ્રકરણ સાત જન્મભૂમિ તો આજે આપણે પ્રકરણ સાતના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબ મેળવીશું सौथी पहला छे प्रश्न नंबर एक जननी सूचना छे निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए जेमा सवाल नंबर एक छे जननी जन्मभूमि खाली जगह से महान है अ पृथ्वी ब आकाश क स्वर्ग ड नरक तो आनो जवाब थशे क स्वर्ग ત્યાર પછી सवाल नंबर बे भारत का भाल खाली जगह है हिमाचल विद्यांचल, मउंट आबू गिरनार तो यह जवाब अ हिमाचल सवाल नंबर त्रन गीता का गान करने वाले खाली जगह थे वाल्मीकि द्रोणाचार्य अर्जुन कृष्ण तो यह जवाब थे कृष्ण प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए है जेमा सवाल नंबर एक है जन जन के हृदय में कौन सी नदिया बसी है तो एना जवाब से जन जन के हृदय में गंगा यमुना जैसी नदियां बसी है त्यार पी सवाल नंबर बे कृष्ण ने किस ग्रंथ की रचना की तो जवाब कृष्ण ने भगवत गीता ग्रंथ की रचना की त्यार पी सवाल नंबर त्रन जन्मभूमि में भारत की किन नारियों की बात बताई गई है एनो जवाब से जन्मभूमि में काव्य में सावित्री और राधा जैसी महान नारियों की एवं तपस्विनी अहिल्या की बात बताई गई है त्यार पी सवाल नंबर चार शांति निकेतन क्या है जवाब शांति निकेतन एक तपोवन है जहां ज्ञानी ऋषि मुनि ध्यान मग्न होकर ज्ञान रूपी नभमंडल में विचरण करते हैं प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए जेनो सवाल नंबर एक हिमालय के बारे में जन्मभूमि कविता में क्या कहा है तो ना जवाब में आप लिखी सकिए पर्वत हिमालय हमारे देश का गौरव है यह संसार के सब पर्वतों से बड़ा और ऊंचा है कविता में इसे भारत का गौरवशाली भाल यानी कपाल कहा गया है त्यार पी सवाल नंबर बे कवि ने धरती के गुणगान कैसे गाए हैं ना जवाब में आप लखी सकी कवि ने भारत की धरती को सुनहरी कहा है कवि ने कहा है कि हमारी धरती सदा प्रफुल्लित और पुलकित रहती है इस धरती को राम लक्ष्मण और सीता अपने पैरों की धूल से पवित्र बना गए हैं। त્યાર પછી સવાલ નંબર 3 શાંતિ સત્ય અહિંસા કા પ્રચાર કરને વાલે ભારતીય મહાપુરુષો કે નામ બતાઈએ ના જવાબ માં આપડે લખી સકીએ શાંતિ સત્ય ઓર અહિંસા કા પ્રચાર કરને વાલે ભારતીય મહાપુરુષો કે નામ ગૌતમ બુદ્ધ મહાવીર એવમ મહાત્મા ગાંધી ત્યાર પછી સવાલ નંબર 4 નિમ્નલખિત પ્રશ્નો કે 4-5 વાક્યો મે ઉત્તર લખીએ मनुष्य को अपनी जन्मभूमि से बहुत लगाव होता है वह कहीं भी रहे पर उसका मन अपनी जन्म भूमि में पहुंचने के लिए लालायित रहता है अपनी जन्म भूमि की धरा नदिया पर्वत महापुरुष महान परंपराएं, रीति रिवाज उसे बांधे रहते हैं वह अपनी जन्मभूमि के लिए अपना सर्वस्व त्याग करने के लिए तैयार रहता है इस तरह कवि ने जन्मभूमि को स्वर्ग से महान बताया है त्यारछी सवाल नंबर बे जन्मभूमि में भारत भूमि की क्या क्या विशेषताएं बताई गई है तो इन जवाब में आपने लिखी सकिए कवि ने भारत भूमि को स्वर्ग से भी महान बताया है कवि ने हिमालय को भारत भूमि का भाल बताया है यहाँ गंगा यमुना जैसी पवित्र नदियाँ हैं भारत की धरती सुनहरी और हरी भरी है राम लक्ष्मण सीता ने इसे अपने चरण रथ से पवित्र किया है भगवान कृष्ण ने इस धरती पर भगवत गीता की रचना की थी सावित्री राधा तथा अहिल्या जैसी महान नारियों की आभा से मानव जाति आलोकित है ऋषि मुनियों ने ध्यान तपस्या से अद्भुत ज्ञान प्राप्त किए हैं भारत जग में धातु भावना और वसुदेव कुटुंबकम के प्रसार की दिशा में कार्यरत है त्यार सवाल नंबर कविता के आधार पर भारतीय नारी की महानता का वर्णन कीजिए तो इना जवाब में आप लिखी सकी भारत में अनेक महान नारिया हुई है सीता सावित्री और अहल्या की गणना महान नारियों में की जाती है सीता जी अपने पति राम के साथ चौदह वर्ष वन में रही इस दौरान उन्हें तरह तरह के कष्ट सहने पड़े पर वे पतिव्रत धर्म पर सदा अडिग रही और उनका जीवन भारतीय नारी के लिए आदर्श बन गया सावित्री महान नारी थी उन्होंने यम से अपने पति का प्राण छुड़वाया था अहल्या गौतम ऋषि की पत्नी थी पति के शाप के कारण वे शीला बन गई थी श्री राम के चरण स्पर्श से अहल्या का उद्धार हुआ था सीता सावित्री और अहल्या हमारे देश की महान नारियां थी। ત્યાર પછી સવાલ નંબર 4 ભારત વિશ્વ શાંતિ દૂત કેમ કહેલાતા હૈ? તો એના જવાબ માં આપડે લખી સકીએ ભારત એક શાંતિપ્રિય દેશ હે। સત્ય અહિંસા હમારે રાષ્ટ્રપિતા મહાત્મા ગાંધી કે આદર્શ સિદ્ધાંત થે। हमारा देश इस आदर्श का अक्षरशः पालन करता है जब भी कभी विश्व में किसी देश में शांति भंग होती है तो भारत सबसे पहले आगे आकर शांति स्थापित करने की दिशा में पहल करता है भारत की शांति सेना राष्ट्र संघ के तत्वावधान में शांति स्थापित करने का कार्य करती है शांति स्थापित करने में सदा अग्रणी रहने के कारण भारत को विश्व शांति दूत कहा जाता है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए सवाल नंबर एक जिसका गौरव भाल हिमालय जवाब में आप लिखी सकिए मनुष्य के शरीर में उसका भाल यानी कपाल सबसे महत्वपूर्ण अंग माना जाता है हिमालय संसार में सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा पहाड़ है इसे भारत का सिर कहा जाता है इस तरह हिमालय भारत का गौरव है त्यारछी सवाल नंबर बे जड़ता बनी चेतना सरसी जवाब में आप लखी सकिए गौतम ऋषि की पत्नी तपस्विनी अहल्या पति के शाप के कारण शिला के रूप में परिवर्तित हो गई थी एक जीती जागती नारी चेतन से जड़ बन गई वर्षों बाद राम के चरण स्पर्श वह पुनः चेतनावस्था में आ गई थी त्यार नंबर तरन वह वसुदेव बना कुटुंबकम तो ए जवाब में आप लिखी सकी आज चारों ओर युद्ध का माहौल है पर भारत मानव जाति को युद्ध से छुटकारा दिलाने के लिए मंत्रोच्चार के द्वारा विश्व में शांति का प्रचार करने में लगा है वह पृथ्वी पर रहने वाले सभी लोगों को परिवार की तरह मिलजुल कर रहने की सीख दे रहा है प्रश्न नंबर छ निम्नलिखित शब्दों के, के समानार्थी शब्द लिखिए पहलू है जननी एनो समानार्थी शब्द थे माता पची ज्योति तो प्रकाश